कक्षा में 5 लड़के हैं और बृजराज, सक्षम, सैफी, उदय, चौकले। उदय ने चौकले से कहा, अगर असली बाप के हो तो फैन से डस्टर मारो। चौकले को गुस्सा आ गया। उसने डस्टर मार दिया। डस्टर फैन में लग के ब्रांच मुझे लग गया। फिर उसके बाद में प्रिंसिपल ने कैमरा में देख लिया और उसके बाद चौकले से पूछा, किसने मारा है डस्टर? तो चौकले ने फेस छुपा लिया और हंसने लगा।